गाइस वेलकम टू द न्यू ब्लॉग। आज है संडे। हम आए हुए हैं मामू के घर और भाईजन के घर जो है गिसेस में। और संडे को हम जा रहे हैं यहाँ से डॉल्फिनियम पार्क या डॉल्फिनियम स्टेडियम, आई डोंट नो व्हाट डू वी कॉल इट, बट दैट्स द प्लेस जहाँ पे हम देखेंगे डॉल्फिन्स और सील्स को कुछ ना कुछ करते हुए, ठीक है। और अपार्ट फ्रॉम दैट वील ऑल्सो सी एक्सोटिक बर्ड शो, सो लेट्स सी हाउ इट इज। ये आ गए हैं भाईजान, मामू और दूसरे बच्चे सारे ऑलरेडी जा चुके हैं। और ये है भाईजान, और भाईजान हमको लेकर जाएंगे किधर? डॉल्फिन पार्क। हम रुके हैं अभी पेट्रोल भरवाने, तो उसके साथ साथ ले लेते हैं हम पानी और चिप्स। मैं था भाईजन के साथ और आधी फैमिली थी मामू के साथ। हम लगा रहे थे रेस और जिसके अंदर मामू जीत गए। हेलो मामू। शायन, ओहो शायन अभी मेहनत कर रहे हैं और ये बच्चों को निकाल ले क्रेडिट। तो राजिया, ओह राजिया रेडी है। ये है फैमिली के साथ आने का मजा। चलो रेहान, लेट्स गो। ये है यहाँ पे एंट्री, यहाँ पे है चिल्ड्रन सिटी, और चिल्ड्रन सिटी के नेक्स्ट लेफ्ट पर है दुबई डॉल्फिनेरियम जहाँ पे हमें जाना है। और ये बंदा हमारे इस्तकबाल के लिए खड़ा हुआ है। इधर इस्तकबाल के लिए खड़ा हुआ है ब्लैक पैंथर। क्या हुआ? टिकट्स मिल गई हैं और ये रेहान के जूते। रेहान अपने जूते छोड़ के अंदर चले गए और वी आर इन डॉल्फिन शो। Some call them the king of the dolphin. Smallest dolphin are Mavi. These are the number one species, bottlenose dolphins. Fantastic colors, brighten up the masterpiece. Woo! It looks like some waves, like a rainbow. We will add some more color to complete the masterpiece. Good job. Splash more and more fantastic one. She liked the paint, she liked the colors, always. You see the tail of the dolphin is different than the fish, and it's stronger. The whole power goes away. Then we are coming out. Give your cheek, look at the camera. It's a moment to shine. Bravo! Thank you so much. Thank you. Bring it all up. Bring the fine woman. Okay भाई, so now we are done with the dolphin show. It was amazing. मैंने आज से पहले सिर्फ एक ही डॉल्फिन देखी थी, वो जो ये रही। मैंने दूसरे डॉल्फिन्स भी देख लिए, आज बड़ा मज़ा आया। अब हम जा रहे हैं एक्सोटिक बर्ड शो देखने के लिए। रेहान बहुत ज़्यादा जिद कर रहा था, तो रेहान को हमने अभी दिलाई है ये, क्या बोलते हैं इसको, लॉलीपॉप। ऑफ कोर्स ठीक है, लॉलीपॉप ले जाना अंदर अलाउ नहीं है, लेकिन वील फाइंड अ वे कि हम इसको अंदर कैसे लेके जाएं। मामू और सब लोग ऑलरेडी एक्सोटिक बर्ड शो के अंदर हैं, तो नाउ वी आर गोइंग इनसाइड। बर्ड शो की एंट्री और हम लोग जा रहे हैं अंदर। एक्सक्यूज मी, कैन वी गो इनसाइड? थैंक यू। या थैंक यू सो मच। Now, I got some special information. Hey girl, with the phone, what's your name? Starting with Trina Mullen, already in the house with Mariam. Come on, let's clap it up with the music. Give me. From Australia, we got Jerry. From America, we got Pinky, the pink wrist cockatoo. And from South Africa, the African Grey. Hey-ya, hey-ya! Angels sing. I love your smile. Hey, I love your style, style. I'm super. Thank you, Ronnie. Thank you, Maria. Everyone, look at Trina Mullen, the African Grey. Please come. The bird will fly. Let's go for it. Look away in the house. Bring it up to go for it. Yay! Everybody, let's give a big, big clap into Sultan to bring it up all the way with Trina Mullen.
What a lovely one that was. Okay, now, we are about to... Okay, so we are done with the dolphin show and we are done with the exotic bird show. मुझे तो बस ये समझ में नहीं आता कि हमसे यहाँ पे बच्चे नहीं संभलते अपने. इन लोगों ने तोते, ईगल्स, पैरेट्स और डॉल्फिन्स को ट्रेन कैसे किया. ओहो, ये किसने दिलाया? ओहो, वाह भाई, खिलाओ तो सही खोल के. पिक्चर लेंगे, खाएंगे नहीं. हाँ, क्या क्या क्या? बॉयज़ को नहीं खिलाती. वाह भाई, सही है. तो ये वाली डॉल्फिन को खिला दो. Okay guys, so we are done with the dolphin show and with the exotic bird show. This place is located in Creek Park, जो दुबई में है. हम गिसेस से गए थे. That's a 20-minute drive. So before we end this video, let me tell you quick facts about dolphins, जो मुझे भी पहले नहीं पता थे. Number 1, dolphin mammal है. ठीक है, it means कि वो अंडे नहीं देती. Unlike humans, डॉल्फिन बच्चे पैदा करती हैं डायरेक्ट पानी के अंदर, और डॉल्फिन्स अपने बच्चों को दूध पिलाती हैं. दूसरी चीज़, हर डॉल्फिन का इंडिविजुअल अलग नाम होता है जो डॉल्फिन्स एक दूसरे को रीच करती हैं थ्रू विसल. विसल बोले तो सीटी, सीटी बोले तो इस तरह हर डॉल्फिन्स का अलग अलग नाम होता है जिससे वो एक दूसरे को बुलाती हैं. एंड एग्जॉटिक बर्ड शो के अंदर जो इनके पास ईगल है, जो बहुत बड़ी ईगल है, दैट्स ओनली वन ईगल दे हैव एंड दैट्स एन एग्जॉटिक bird show. So if you're really looking for a big eagle to look at, so you should really go there. It's a beautiful place. If you have family के लिए तो ज़बरदस्त जगह है. So I think so that's it. वरना vlog बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा. Thank you so much and make sure you subscribe to our channel so we could keep you updated. I'll take you to more different places in Dubai and inshallah throughout the world. Thank you so much. Goodbye.